السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إنما يخشى الله من عباده العلماء. معزز سامعین اکرام، میں اس موقع پر سب سے پہلے اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتا ہوں جس نے سوشل میڈیا کے اس پلیٹ فارم پر مجھے آپ سب بھائیوں کے ساتھ اکٹھا ہونے اور کچھ دیر آپ کے سامنے گفتگو کرنے کی سعادت بخشی ہے. میں شکر گزار ہوں جدہ جالیات کے تمام ہی ذمہ داران، خصوصاً ہمارے محسن مولانا عنایت الرحمان صاحب مدنی حفظہ اللہ کا، جنہوں نے یہ زرین موقع اور یہ سعادت مجھے عطا کی ہے. مجھے منتظمین کی جانب سے ایک عنوان بھی دیا گیا ہے جس پر مجھے گفتگو کرنی ہے، اور میرا عنوان جیسا کہ آپ سب نے اعلان میں پڑھا ہے کہ علماء کرام کا مقام اور مرتبہ اور ان کے حقوق. بڑا وسیع موضوع ہے، چونکہ میں پہلے ہی سے میٹنگ جوائن کرنے میں تاخیر کر چکا ہوں، تو میں کوشش کروں گا کہ کم سے کم وقت میں اپنے موضوع کو سمیٹ سکوں، تاکہ جو دوسرے مہمان مقرر ہیں ہمارے اس پروگرام کے، انہیں زیادہ زحمت انتظار نہ ہونے پائے. محترم بھائیوں، علماء کا مقام اور مرتبہ اور ان کے حقوق، یہ عنوان اپنی جگہ بڑا اہم عنوان ہے، اس لیے کہ جو معاشرہ، جو سماج، جو ملک، جو شہر، جو آبادی علماء کی قدر کرتی ہے، علماء کا احترام کرتی ہے، علماء کو ان کا مقام دیتی ہے، وہ معاشرہ بڑا سرخرو ہوتا ہے، دینی اعتبار سے بڑی ترقی کرتا ہے، اس معاشرے کی نئی نسلوں کی تربیت صحیح نہج پہ ہوتی ہے. اور اگر معاشرے میں علماء کو ان کا مقام، صحیح مقام نہ دیا جائے، علماء کی عزت نہ ہو، احترام نہ ہو، تو دینی اعتبار سے ایسا معاشرہ بہت پیچھے چلا جائے گا. بھلے سے دنیاوی اعتبار سے وہ کتنی ترقی کیوں نہ کر لے، ہماری کامیابی کا اصل معیار دین ہے. دین کے بغیر دنیاوی کامیابی کامیابی نہیں. ہم بڑے بڑے ڈاکٹرز پیدا کر لیں، انجینئرز پیدا کر لیں، لائرز پیدا کر لیں، سائنٹسٹ پیدا کر لیں، لیکن اگر ہمارے معاشرے میں اچھے علماء نہ ہو، ربانی علماء نہ ہو، با اخلاق علماء نہ ہو، اور ان علماء کی عزت نہ ہو، ان علماء کا احترام نہ ہو، ایسا معاشرہ ایک کامیاب اور مثالی معاشرہ نہیں کہلا سکتا. اس لیے شرعی میزان اور شرعی معیار کے اعتبار سے کامیاب معاشرے کے لیے ضروری ہے کہ اس معاشرے کی قیادت علماء کے ہاتھ میں ہو. اچھا دیکھیے، چونکہ ہم علماء کے مقام اور مرتبے پہ ابھی گفتگو کرنے جا رہے ہیں، تو میں ایک غلط فہمی کا ازالہ پہلے کر دینا چاہتا ہوں. علماء کون؟ یہ خود ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے. ہم میں سے بہت سارے ہر تقریر کرنے والے کو عالم سمجھ بیٹھتے ہیں، یہ ہماری بہت بڑی غلط فہمی ہے. یاد رکھیے، ہر تقریر علم نہیں ہوا کرتی، اور ہر مقرر عالم نہیں ہوا کرتی. عالم جس کی عزت، جس کے مقام اور مرتبے کی گفتگو آج ہم کریں گے، جس کے مقام اور مرتبے پہ روشنی آج ہم ڈالنے جا رہے ہیں، اس عالم سے وہ عالم مراد ہے، وہ شخص مراد ہے جو کتاب و سنت کا گہرا علم رکھتا ہو، کتاب و سنت کی اچھی فہم رکھتا ہو، عربی زبان سے واقف ہو، استدلال اور استنباط کے اصول سے آشنا ہو، بیشتر نصوص کا استحضار ہو اس کے سامنے، اور سب سے بڑھ کر
आलिम सिर्फ इल्म का नाम नहीं है, आलिम वो है जिसके इल्म से पहले उसका अमल बोलता हो, उसका उसका कैरेक्टर बोलता हो और उसके अखलाक बोलते हो। जिसके इल्म में गहराई नहीं, किताबो सुन्नत पे जिसकी गहरी नजर नहीं, नुसूस का जिसे इस्तेहजार नहीं, जज्बे अमल जिसकी जिंदगी में नहीं, अखलाक नबवी उसके शब रोज में नहीं, ऐसे शख्स को आलिम का लकब देना ये इल्म की तौहीन है, ये उलमा की तौहीन है। और मुझे माफ कीजिए, आज ये गलती हम कर रहे हैं। हर तकरीर करने वाले को, हर चिल्लाने वाले को, हर चीखने वाले को हम आलिम का टाइटल दे देते हैं, जिसकी वजह से मुआशरे के जो संजीदा बाअदब और गहरा इल्म रखने वाले उलमा हैं उनका मकाम और मर्तबा बहुत मजरूह हो रहा। इससे मैं अपनी गुफ्तगू शुरू करते हुए जिन उलमा के मकाम और मर्तबे की बात आज हो रही है, ये वो है जिनके इल्म से पहले अमल बोलता हो, अखलाक बोलते हो और जो वाकई शरीयत की गहरी फहम और समझ रखते हो, किताबो सुन्नत पे उनकी नजर अमीक होती। सच कहें इस जमीन पर अंबिया व रसूल अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के बाद सबसे खुश नसीब तबका अगर किसी का है तो वो इन्हीं उलमा का। अंबिया व रसूल अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के बाद कारे नबुव्वत को आगे बढ़ाने वाला, नबवी मिशन को तरक्की देने वाला तबका यही उलमा का तबका होता है। उलमा दीन के मुहाफिज होते हैं, उलमा दीन के दाई होते हैं, उलमा दीन के मुबल्लिग होते हैं, उलमा दीन के निगहबानो अमीन होते हैं, इसीलिए उनका मकाम और मर्तबा भी बहुत अजीम होता है। कुरानी मजीद पढ़ते जाइए, अल्लाह अकबर, आप देखेंगे जा बजा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अहले इल्म के सिलसिले में, उलमा के सिलसिले में उनके मकाम और मर्तबे को आशना करने वाली आयतें मुख्तलिफ सूरतों में और मुख्तलिफ नाहियों से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान की। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है कि मकाम और मर्तबे की अगर बात करें, दरजात की बुलंदी की अगर बात करें, तो कौन है इस जमीन पर जो इनकी हम नवाई कर सके, जो इनका हम पल्ला हो सके, जो इनके दोष बदोश चल सके। अंबिया व रसूल अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के बाद रुतबा है तो इन्हीं अहले इल्म का है। قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, اے پیغمبر پوچھئے ان سے علم والے اور بے علم برابر ہو سکتے ہیں کیا؟ کبھی علم والے اور بے علم برابر نہیں ہو سکتے, علم والوں کا مقام ہی کچھ اور ہے, ان کا درجہ ہی کچھ اور ہے اور ان کا رتبہ ہی کچھ اور ہے۔ اللہ رب العالمین نے اس کائنات کی سب سے عظیم حقیقت جسے ہم عقیدہ توحید کہتے ہیں, توحید سے بڑی حقیقت اس کائنات میں کوئی نہیں, इस कायनात की इस अजीम हकीकत की शहादत और गवाही देते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उलमा की गवाही को अपनी और अपने फरिश्तों की गवाही के साथ जोड़ा। जब अल्लाह ताला ने ये फरमाया शहीद अल्लाह अन्नहु लाइमन बिल कस्त, फरमाया कि शहीद अल्लाह अन्नहु ला इलाहा इल्लाहु, अल्लाह गवाही देता है तौहीद, अपनी वहदानियत की शहादत खुद अल्लाह देता है, अपनी वहदानियत की गवाही खुद अल्लाह देता है, उसके फरिश्ते देते हैं, वो उलुल इल्म और उसके बंदों में से जो इल्म वाले हैं उलमा देते हैं। अल्लाहु अकबर, गौर कीजिए ये क्या सआदत है, ये कैसा शरफ है, ये क्या दर्जा है, ये कैसा एजाज है, ये कैसा इनाम है, ये कैसी खसूसियत है और ये कितना बड़ा इम्तियाज है कि रब्बुल आलमीन अपनी वहदानियत की गवाही देते हुए अपनी और अपने फरिश्तों की गवाही के साथ वो अपने बंदों में से उलमा की गवाही को जिक्र करता है कि मेरे बंदों में से जो जी इल्म है, अहले इल्म है, उलमा है, उनसे पूछो, वो गवाही देंगे, उनका इल्म गवाही देगा, उनका इल्म बोलेगा कि मैं एक हूं और अकेला हूं और क्यों हूं, उलमा बोलेंगे। ये कितनी बड़ी सआदत की बात है, ये जहां शरफ और एजाज की बात है इस आयत में उलमा के लिए, वहीं जिम्मेदारी की भी बात है
कि वो आलिम आलिम नहीं हो सकता जो तौहीद की दावत न देता हो। आलिम की अव्वलीन और पहली जिम्मेदारी यह है कि वो अल्लाह के बंदों को अल्लाह इलाह वाहिद की तरफ बुलाए। तो गोया ये आयत उलमा की जिम्मेदारी भी बताती है और उलमा को जो मिला हुआ एजाज है उस पर भी दलालत करती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने अपने बंदों में से जो उलमा है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें हक इताअत अता किया, हक इताअत रखते हैं उलमा। हाँ यह और बात है मुतलक इताअत नहीं, मशरूत इताअत, मशरूत इताअत। उलमा जब तक किताबो सुन्नत के तर्जमान है उनकी इताअत वाजिब है, उलमा जब तक वहय इलाही के तर्जमान है उनकी इताअत वाजिब। अल्लाहु अकबर। और कीजिए या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउ अल्लाह व अतीउ रसूल व उलिल अम्र मिनकुम। ईमान वालों अल्लाह की इताअत करो, रसूल की इताअत करो और उलुल अम्र की इताअत करो। गौर कीजिए अल्लाह और रसूल की इताअत में दीन मुकम्मल हो गया, फिर ये जो कहा जा रहा है कि उलुल अम्र की इताअत करो, ये उलुल अम्र कौन है? इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह ने कहा कि ये उलमा है। उलुल अम्र की दो तबके इसमें आते हैं, एक उलमा एक हुक्मरान। कहा कि उलुल अम्र की इताअत करो और कीजिए। अल्लाह ने उलमा को हक इताअत अता किया है कि जब तक वो किताबो सुन्नत के सच्चे तर्जुमान बने हुए हैं, वही इलाही के अमीन हैं, मफादात की राह में बहे बगैर हक को हक कहते हो, ऐसे उलमा इताअत का हक रखते हैं। और बात है कि मशरूत इताअत ला ताअत लि मखलूक फी मासियत अल खालिक के कायदे के तहत। और अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद के अंदर इस बात की भी शहादत और गवाही देता है अमली एतबार से भी। उलमा जिस दर्जे पर फाइज होते हैं उस दर्जे पर बहुत कम लोग फाइज होते हैं। बंदगी में रब्बानी उलमा जिस बंदे पे फाइज हो, जिस दर्जे पे फाइज होते हैं उस दर्जे पे बहुत कम बंदे फाइज होते हैं। जब रब्बुल आलमीन ने ये कहा इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, अल्लाह ताला से उसके बंदों में सही मानों में अगर कोई डरते हैं, हक़े खशियत अदा करते हैं तो वो उलमा। यहां भी वही बात, ये एजाज भी है और वही जिम्मेदारी भी है। कोई उलमा को बताया जा रहा है कि तुम्हारा मेयारे अमल बहुत नाजुक है, तुम्हारा मेयारे अमल बहुत ऊंचा होना चाहिए, तो एजाज भी इस आयत में और जिम्मेदारी भी बताई जा रही है। इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, अल्लाह ताला से उसके बंदों में हकीकी मानों में उलमा ही डरते हैं। क्यों? इसलिए कि अल्लाह की मारिफत सबसे ज्यादा उन्हीं को हासिल रहती है। और मन काना बिल्लाहि आरफ काना बिही अखफ, सलफ ने फरमाया जो अल्लाह को जिस कदर जानता है पहचानता है वो अल्लाह ताला से उसी कदर डरेगा भी। तो चूंकि उलमा को अल्लाह की मारिफत सबसे ज्यादा हासिल होती है, इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन से सबसे ज्यादा डरने वाले भी ये होते हैं और होना चाहिए। कुरान मजीद के साथ साथ अगर अहादीस का तसफ्फो करेंगे, अल्लाहु अकबर, अहादीस रसूल भी उलमाए किराम के मकाम और मर्तबे की वजाहत करती हुई जा बजा नजर आती है। ये कितनी बड़ी बात है, कितना बड़ा एहसास है कि प्यारे नबी ने उलमा को अंबिया का वारिस करार दिया। जब आपने फरमाया कि वइन्नल उलमा वरथतुल अंबिया वइन्नल अंबिया अलम युवरिथु दीनारन वला दिरहमा वइन्नमा वरथुल इल्म, कहा कि उलमा अजीम इसलिए है, उलमा मोहतरम इसलिए है, उलमा मुअज्जज इसलिए है, उलमा काबिल तकरीम इसलिए है, उलमा से मोहब्बत इसलिए होनी चाहिए, उलमा से कुर्बत इसलिए होनी चाहिए, इसलिए कि इस जमीन पर उलमा वो अंबिया के वारिस हैं। अंबिया की छोड़ी ही भी विरासत तो विरासत इल्म है, विरासत किताब है, विरासत हदीस है, इसके हकीकी वारिस उलमा हैं। وَإِنَّ الْعُلَمَاءَ وَإِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُوَرِّثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا وَإِنَّمَا وَرَّثُوا الْعِلْمَ, विरासत में अंबिया दिरहम और दीनार नहीं छोड़ गए हैं, विरासत में अंबिया इल्म छोड़ गए हैं। इसमें पता चला वो आलिम आलिम नहीं कहला सकता
जिसके पास दिरहम और दीनार जमा करने की जो सजू हो, इल्म से मोहब्बत ना हो, इल्म से लगाव ना हो, इल्म की रगबत ना हो, इल्म का शौक नहीं, सिर्फ दिरहम और दीनार का, जिसके दिरहम और दीनार की मोहब्बत जिसके दिल में, वो आलिम नहीं कहला सकता। इसलिए कि विरासत नबुव्वत का तकाजा है कि ये जो हकीकी मीरास है वही वही इलाही और किताबों सुन्नत की शक्ल में, सबसे ज्यादा आलिम को चाहिए कि इसको अपनी जिंदगी का सबसे कीमत सरमाया समझे। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहादीस हजरत मुआविया बिन अबी सुफयान रजी अल्लाह अन्हु की मशहूर हदीस है, जिसमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आलिम को इस हैसियत से पेश फरमाया है कि ये वो बंदा है जिसके साथ अल्लाह ने खैर चाहा है, अल्लाह ने इसके साथ भलाई चाही है। जब आपने ये फरमाया मन युरिदिल्लाहु बिही खैरन युफक्किहु फिद्दीन, जिस बंदे के साथ अल्लाह का इरादा खैर और भलाई का होता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उस बंदे को दीन की समझ अता कर देता है, दीन का इल्म अता कर देता है। जो रब्बानी उलमा होते हैं, शरीयत की तशरीह करने वाले, किताब सुन्नत की तफहीम करने वाले, दीन की तबलीग करने वाले रब्बानी उलमा, ये रब्बानी उलमा दलील है इस बात की इनका इल्म, इनकी जुस्तजू, इनकी कोशिशें, इनके फतवे, इनके फिक्र, इनका इस्तिनबात, इनका इस्तिदलाल इस बात की दलील है कि अल्लाह ने इन बंदों के साथ खैर चाहा है, भला चाहा है, इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दीन की समझ इन्हें अता की। अरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस में उलमा के तबके को इस हैसियत से भी बशारत सुनाई है कि जो तबके उलमा है ये हर नस्ल का सबसे बेहतरीन तबका है, उम्मत की आने वाली नस्लों में सबसे अफजल तरीन तबका उलमा का तबका है। जब आपने फरमाया यहमिलु हाज़ल इल्म मिन कुल्ली खलफिन उदूलु ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطنين وتأفيل الجاهلين, आपने फरमाया इस इल्म किताब और सुन्नत को, इस इल्म की अमानत को आने वाली नस्लों में से वो लोग उठाएंगे जो उन नस्लों के सबसे बेहतर लोग होंगे, जो इस किताब और सुन्नत के इल्म को लेने के बाद, किताब और सुन्नत के इल्म को हासिल करने के बाद उलू करने वाली तहरीफात का मुकाबला करेंगे, बातिल परस्तों के बातिल दावों का मुकाबला करेंगे, जाहिलों की गलत तावीलात का मुकाबला करेंगे। और कीजिए, इस हदीस में प्यारे नबी ने उलमा को उदूल करार दिया कि आने वाली नस्लों में इल्म किताब और सुन्नत को उठाने वाला जो तबका है वो उस नस्ल का सबसे बेहतरीन तबका। उलमा के वजन को, उलमा की अहमियत को, उलमा का वजूद कितना माना रखता है, इस हकीकत को कायनात की बेजबान मखलूकात भी समझती हैं। उलमा की अजमत का एतराफ कायनात की बेजबान मखलूकात को भी है, इंसानों को तो करना ही है, कायनात की बेजबान मखलूकात भी। इसीलिए तो प्यारे नबी ने फरमाया وَإِنَّ الْعَالِمَ لَا يَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ حَتَّى الْحِيتَانُ فِي جُوفِ الْمَاءِ, आलिम के हक में दुआएं मगफिरत करती हैं वो सब मखलूकात जो आसमानों में है, जो जमीन में है, हत्ता के पानी में तैरने वाली मछलियां भी। पता चला कि कायनात की बेजबान मखलूकात को भी उलमा की अजमत का एतराफ है। इसलिए मोहतरम भाइयों, तारीख पढ़ो, तारीख बताएगी अहले इल्म कैसे उनका एहतराम होता था, कैसे उनकी इज्जत होती थी। उलमाए सलफ के नजदीक जो अहले इल्म होते थे, उन अहले इल्म की कदरदानी का मेयार क्या था, वो कैसे कदर किया करते थे, इज्जत किया करते थे। ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाहु अन्हु जब ऊंट पे सवार होके आते थे, इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु आगे बढ़ते और उनके उनके ऊंट की नुकैल थाम लेते और कहते हाकदा उमिरना अन नफअला बिउलमाइना, हमें हुक्म है कि हमारे उलमा के साथ हम इसी तरह से इज्जत और एहतराम का मामला, वो भी हजरत इब्ने अब्बास के साथ वैसे ही करते थे और कहते थे हाकदा उमिरना अन नफअला बिअहलि बैत रसूलिना। हजरत ज़ैद बिन साबित भी वही एहतराम इब्ने अब्बास का, ये कहकर कि आप अहले बैत में से हैं और अहले बैत की इज्जत और एहतराम का हुक्म हमें। और इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु
इब्न ज़ैद बिन साबित की इज्जत ये कह के करते थे कि आप तो हमारे उलमा में से और आपकी इज्जत हमें इसलिए करनी आपके इल्म के सबब, आपके आलिम होने के सबब। खिलाफत अब्बासिया में खलीफे अब्बासी हारून रशीद एक मरतबे रिबका आमद हुई, रिबका का जो शाही महल था, रिबका के उस शाही महल में हारून रशीद उसके बाला खाने में सैरो तफरी कर रहे थे, साथ में लौंडी भी थी। देखा कि भीड़ है, कुछ भीड़ जमा हुई है, सैकड़ों की तादाद में लोग इकट्ठा हो गए हैं। हारून रशीद को जुस्तजू हुई कि मालूम किया जाए कि आखिर ये भीड़ किस लिए जमा हुई है। हारून रशीद को बाद में पता चला कि असल में ये भीड़ अब्दुल्लाह बिन मुबारक आए हुए हैं। अब्दुल्लाह बिन मुबारक दूसरी सदी हिजरी के जाने माने मुहद्दिस, जाने माने जाहिद आबिद मुहद्दिस फकीह, बड़े अल्लाह वाले, बड़ी नेक सालेह मुत्तकी और बुजुर्ग शख्सियत। हारून रशीद को पता चला कि अब्दुल्ला बिन मुबारक आए हुए हैं और अब्दुल्ला बिन मुबारक से मुलाकात के लिए ये आवाम का सैलाब उमड़ आया है। ये सुनना था कि हारून रशीद के साथ उनकी जो लौंडी थी उसने हारून रशीद से कहा कि बादशाह सलामत, सच कहूं बादशाह आप नहीं वो जो लोगों के दिलों पे हुकूमत करता है। मोहतरम भाइयों सच्ची बात है, आलिम वक्त का बेताज बादशाह होता है, आलिम समाज का बेताज बादशाह होता है। उसकी हुकूमत लोगों के दिलों पे होती है, वो लोगों के दिलों पे हुकूमत करता है। अल्लाह अकबर, ये कितना बड़ा एजाज है, ये कितना बड़ा मकाम और मर्तबा है जब एक आलिम मेहराब में खड़ा होता है। वहीं से थे इमाम, अल्लाह अकबर कहता है, लोग नमाज शुरू करते हैं, अल्लाह अकबर कहता है, रुकू में जाते हैं, समी अल्लाह लिमन हमीदा कहता है, सब उठते हैं, अल्लाह अकबर कहता है, सब सजदे में जाते हैं। और पीछे नमाज पढ़ने वालों में शहर का सबसे बड़ा डॉक्टर भी होगा, तालीम याफ्ता तबका भी होगा, बड़े बड़े असातिजा भी होंगे, बड़े बड़े साइंटिस्ट भी होंगे, कानूनदान भी होंगे, लॉयर भी होंगे। मस्जिद में आने के बाद वो सब के सब मुख्तदी बन गए। अस्पताल में डॉक्टर इमाम था, स्कूल और कॉलेज में हमारा जो उस्ताद है वो इमाम था। सबका मकाम और मर्तबा अपनी जगह, लेकिन अल्लाह के घर में इबादत के लिए जैसे ही इकट्ठा होते हैं यहां सब पीछे हो जाते हैं, डॉक्टर पीछे, लॉयर पीछे, कानूनदान पीछे, ताजिर पीछे, मालदार पीछे, अमीर पीछे, सब पीछे, इमाम आगे रहता है। अल्लाह अकबर, ये अजमत है इल्म की, ये अजमत है कुरान की। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमामत का मेयार ही ये बताया, या उम्मुल कौम अक्रहुम लिकिताबिल्लाह, जिसको कुरान मजीद सबसे ज्यादा याद हो, जिसको कुरानी मजीद सबसे ज्यादा हिफ्ज हो, इमामत का हक भी उसे है, मेहराब में उसे खड़ा किया जाएगा। मोहतरम भाइयों, मैं आखिरी में कुछ बातें उलमा के हुकूक के हवाले से कहकर अपनी गुफ्तगू समेटने की और खत्म करने की कोशिश करूंगा। मकाम और मर्तबे पे गुफ्तगू जो है बहुत तवील हो सकती है, और ये मौजू ऐसा है जिसपे बारहा रोशनी डाली जाती है, और उम्मीद है कि आपने बारहा सुना होगा, और जो और मैंने जो भी नुसूस बताए वो कोई नई बातें नहीं, बारहा आप अहले इल्म से सुन चुके हैं। लेकिन अहम पहलू जो है ना हुकूक का, कुछ बातें हुकूक के सिलसिले में बताकर मैं अपनी गुफ्तगू खत्म करता हूं। जैसे मैंने कहा कि जो मुआशरा उलमा के हुकूक अदा करता है वो मुआशरा बड़ा सुरखरू होगा। क्या है ये हुकूक? हुकूक की भी एक फहरिस्त हो सकती है। मैं चार पांच हुकूक जिक्र करके अपनी बात खत्म करता हूं। पहला हक तो यही, इज्जत और एहतराम, अदब, उलमा के साथ मुआमला करते हुए, उलमा से मसाइल पूछते हुए, उलमा से इल्म हासिल करते हुए, हर पहलू हर लम्हा उनके साथ अदब का मामला किया जाए, इज्जत का मामला किया जाए,
एहतराम का मामला किया जाए, इसलिए कि आप हकीकत में इल्म की इज्जत कर रहे हैं, इल्म का एहतराम कर रहे हैं, इल्म के साथ अदब का मामला कर रहे हैं। एक आलिम की के साथ बेअदबी, ये इल्म के साथ बेअदबी। एक आलिम की तौहीन, इल्म की तौहीन। उलमा के साथ इज्जत और एहतराम का मामला कीजिए हमेशा। क्यों? इसलिए कि ये जो दर्जात हैं इनको मिले हुए, ये अल्लाह की जानिब से मिले हुए हैं। यरफअ अल्लाहु अल्लज़ीना आमनू मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात। ईमान के साथ जो इल्म हासिल कर ले, अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें रिफ़तें अता करता है। الناس معادن كمعادن الذهب والفضة خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا। जो इल्म हासिल कर ले, इस्लाम उसके उनके रुतबों को बहुत बुलंद करता है। तो लिहाजा इज्जत का मामला कीजिए, एहतराम का मामला कीजिए। मजलिस में एहतराम से बैठिए, मजलिस में अदब के साथ बैठिए। सवाल करना हो एहतराम से कीजिए, उलमा का इम्तिहान लेने सवाल नहीं करना। हाँ, उलमा को आजमाने के लिए सवाल नहीं करना, कंफ्यूजन पैदा करने के लिए सवाल नहीं करना, कितने पानी में है जांचने के लिए सवाल नहीं करना, इनका इल्म कितना गहरा है देख नहीं। सवाल किया जाता है जानने के लिए, वो काम उलमा का है। किसके इल्म को जांचना वो उलमा का काम है, वो उलमा की जिम्मेदारी। आपका काम है जो मसला नहीं मालूम है वो पूछिए। बस अलू अहल जिक्र इन कुंतुम ला तालमून, नहीं जानते हो तो जानने वालों से पूछो। तो लिहाजा इज्जत और एहतराम का मामला कीजिए उलमा के साथ। दूसरी चीज, उलमा की अमानत उलमा को दीजिए। उलमा की अमानत गैरे उलमा के हवाले न कीजिए। मेंबर उलमा की अमानत है, मेंबर पे गैरे आलिम को ना खड़ा कीजिए। मेहराब उलमा की अमानत है, मेहराब पे उलमा को खड़ा कीजिए। मनसबे इफ्ता उलमा की अमानत है, मनसबे इफ्ता उलमा को दी। आप देखो, दीन की खिदमत करने का हक सभी को है, सभी दीन की खिदमत करें, आप इस्तेफादा सभी से कीजिए, लेकिन जो अथॉरिटी है दीन के मामले में वो हमेशा आलिम की होनी चाहिए। और वो आलिम होता है, आलिम को उसका यह हक दीजिए, मुआशरा बहकेगा नहीं। फतवे पूछे जा रहे हैं हलाल और हराम के, और वो भी गहरे मसाइल ऐसों से जो आलिम नहीं है, जो अरबी जबान जानते नहीं है। ये मुआशरे की बहुत बड़ी भूल है। मैं माफ करना, मैं किसी की खिदमत की मैं हौसला शिकनी नहीं कर रहा हूं। दीन की खिदमत सभी कर सकते हैं, लेकिन हर एक का अपना एक दायरा होता है, हर एक अपने दायरे के अंदर रहकर खिदमत करे तो बहुत अच्छी बात है। हलाल और हराम के फतवे और गहरे मसाइल पे गुफ्तगू करना ये किबारे उलमा का काम है, उनके लिए छोड़ देना चाहिए। उलमा की अमानत उलमा को दीजिए, और ऐसी चीज में आलिम पर कभी गैर आलिम को तरजीह ना दी। एक आलिम का हक यह भी बनता है कि आलिम से अगर कभी गलती हो जाए, देखो हर आलिम से गलती होती है, लिकुल जवादिन कबवा वलिकुल सारिम नबवा, हर शह सवार कभी ना कभी ठोकर खाई जाता है, कोई मासूम नहीं अंबिया की बात। आलिम से गलती हो जाएगी, कभी गलत मसला निकल गया जबान से जी, गलती जब भी हो जाए। और यह फिर उसकी जाती जिंदगी में समझिए, आलिम को तो बिल्कुल बेदाग होना चाहिए और मुआशरे का सबसे अच्छा इंसान होना चाहिए अखलाक किरदार और अमल में, लेकिन फिर भी इंसान है, अगर गलती हो गई उज्र तलाश कीजिए, गलतियों की तशहीर ना कीजिए। किसी आलिम से गलती हो गई, पूरे एहतराम के साथ उसके गलत कौल को गलत फतवे को छोड़ दीजिए, तोहीन ना कीजिए। उलमा का एक हक यह भी है कि आप जब उलमा से पूछते हैं, इस्तेफादा करने जाते हैं, तो ला अदरी कहने का हक दीजिए आलिम को। जरूरी नहीं कि आप पूछ रहे हैं तो वो बताए, जरूरी नहीं कि हर आलिम हर मसला जाने। इसीलिए आलिम को यह हक दीजिए कि जो मसला उसे नहीं मालूम है उस पर वो बर्जस्ता कहे और निडर होके कहे मुझे नहीं मालूम, और जो आलिम ला अदरी कहता है आपसे मुझे नहीं मालूम बाद में बताऊंगा पूछ के बताऊंगा, उस आलिम की इज्जत करो, वो अल्लाह से डरने वाला शख्स।
जिसकी जबान पे लादरी कभी ना आए, कभी ना आए, बस फतवे दिए जा रहे, फतवे दिए जा रहे जी, अंदाजे से बस तीर चलाए जा रहे हैं। तो ऐसे शख्स मोहतात हो जाए। हमने शेख बिन बाज रहमतुल्लाह अलैह को लादरी कहते हुए सुना, हमने शेख अब्दुल मोहसिन अब्बाद हाफिजहुल्लाह को लादरी कहते हुए सुना, और आज भी आप मस्जिद नबवी में जाइए शेख के हल्के दर्स में, शायद कोई दिन ऐसा ना गुजरे या कोई हफ्ता ऐसा ना गुजरे जिसमें लादरी का ये जुमला शेख मोहतरम से आपसे सुनने को ना मिले। ये असातीन ये वक्त के मुहद्दिस, ये वक्त के रब्बानी उलमा, जिनके हल्के दर्स में बैक वक्त सैकड़ों हजारों मुस्तफिदीन होते हैं, और किस शान से वो लादरी कहते हैं। ये तो ये उनका तकवा है, और दूसरा मुआशरा वैसा है, वो मुआशरा लादरी कहने से वहां की अवाम ऐसी है कि आलिम उनकी नजरों में गिर नहीं जाता और बड़ा हो जाता है। इसलिए मोहतरम भाइयों, कोई भी आलिम कहे मुझे नहीं मालूम या बाद में बताता हूं, समझ जाओ वो अमानतदारी से इल्म को आप तक पहुंचा रहा है, अमानतदारी से फतवा दे रहा है। और जिसकी जबान पे कभी लादरी ना आए, डरो ऐसे शख्स से इल्म हासिल करने। एक और चीज, एक और बात उलमा के हुकूक में से, कि उलमा की हैबत बरकरार रखना चाहिए। दो तत्वे लोगों के दिलों में, इन दो तत्वों की हैबत बरकरार रहनी चाहिए, एक है उलमा और एक है हुक्मरान। ये दो तबके ऐसे हैं, इन दो तबकों की हैबत जब तक अवाम के दिलों में रहेगी, मुआशरे को बड़ा खैर हासिल होगा। अगर हमने उलमा की तौहीन करके, हुक्मरानों की तौहीन करके, उलमा के खिलाफ बरमला बोलना, हुक्मरानों के खिलाफ बरमला बोलना, लोगों के दिलों से अगर इन दो तबकों की हैबत हमने खत्म कर दी, मुआशरे में फसाद के बड़े दरवाजे खुल जाए। इसलिए उलमा और हुक्मरान, इन दो तबकात की हैबत लोगों के दिलों पे कायम रहनी चाहिए। कभी किसी आलिम के साथ ऐसा सुलूक ना कीजिए जिस सुलूक से उलमा की हैबत लोगों के दिलों से रुखसत हो जाए। और फिर इसी से मिलती जुलती बात, जब कभी किसी भी आलिम के सिलसिले में मनफी तबसरा सुने, कोई उनकी शान में तनकीस कर रहा है, तो याद रखिए आलिम का हक है आप पर कि आप दिफा करें उनकी जानिब से, दिफा करें। कोई नाहक गुफ्तगू कर रहा है किसी आलिम पर, बेजा गुफ्तगू कर रहा है, बेजा तनकीद कर रहा है, और आप मजलिस में बैठे हुए खामोश बैठे, नहीं, उलमा का हक है। शरीयत तो भाई हमें ये हुक्म दे दी, ये तालीम दे दी, एक आम मुसलमान अगर कोई शख्स खामखा किसी आम मुसलमान की इज्जत नीलाम कर रहा है, किसी आम मुसलमान की तौहीन कर रहा है, खामखा बेजा तनकीद कर रहा है, शरीयत हमें हुक्म दे दी है कि उसका दिफा करें हम, अगर हम मिसाली मोमिन है। जब आम मुसलमानों का यह हक है तो आलिम बदरजौला यह हक रखता है, तो दिफा कीजिए। और आखिरी बात जिसे कहकर अपनी गुफ्तगू मैं खत्म करता हूं और समेटना चाहता हूं, याद रखिए आजकल लफ्जिशें हो जाती हैं, लेकिन अफसोस है एक तबका ऐसा है जिनकी मजलिसों में सिवाय उलमा की गीबत के कोई और चीज, जब वो जमा होंगे उलमा की गीबत, जब वो बैठेंगे किसी ना किसी आलिम पे तनकीद तबसरा, उलमा का काम उलमा को उलमा पे छोड़िए, किस पे जरह करना है, किस पे तनकीद करना है, ये जरूरी है और ये काम उलमा का है। आम नौजवान जी और उनकी मजलिसों का मौजू ही ये रहे उलमा पे जरा, उलमा पे तनकीद, मैं ऐसे नौजवानों से कहना चाहूंगा, सलफ ने जो कहा इत्तकू लुहूमल उलमा फइन लुहूमहुम मस्मूमा, उलमा का गोश्त खाने से बचो कि उलमा का गोश्त बड़ा जहरीला होता है, मतलब जहर खा जाओगे तो हलाक हो जाओगे। उलमा की गीबत करना उलमा के गोश्त खाने के बराबर है। गीबत तो आम मुसलमान की भी नहीं होनी चाहिए, चे जाए कि उलमा की हम गीबत करें, समझ रहे ना। हाँ, किसी के अंदर शर है, उस शर से आगाह करना भी जरूरी है, और ये काम उलमा का है, किबारे उलमा का, उन पे छोड़िए। ये क्या है कि हमारी मजलिसों में हमेशा मौजू यही रहे, जब भी दो अफराद जमा हो तो किसी आलिम पे बहस करेंगे, नसरुल्लाह सलामत अलैहि, और बसा औकात वो आलिम ऐसा होगा कि उसी के जरिए इनको अल्लाह ने हिदायत दी हो,
और उसी पे जो है वो जरा करते होंगे, ये एक फितना है, इससे बचिए। मैं चूंकि मीटिंग में मैंने ताखिर से ज्वाइन किया है तो मैं ज्यादा बोलने का हक भी नहीं रखता हूँ, और शायद मैं ज्यादा बोल चुका हूँ। मैं अल्लाह माफ करे, दुआ है रब्बुल आलमीन से कि अल्लाह ताला जो भी बातें कही गई है अगर उसमें कुछ खैर है तो रब्बुल आलमीन मुझ कहने वाले को भी और आप सभी सुनने वालों को अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और कोई बात गलत मेरी जबान से निकली हो तो ये शैतान की जानिब से है, अल्लाह माफ करे मुझे। मैं शुक्रगुजार हूँ जिद्दा जालियात के तमाम ही जिम्मेदारान का, खुसूसन फजीलतुल शेख इनायत रहमान मदनी हफिज़हुल्लाह का, कि जिन्होंने ये मौका, ये जर्री मौका और ये सआदत मुझे बख्शी। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको, हम जो भी कहते और करते हैं उसमें इखलास की तौफीक अता फरमाए, और जो भी मनफी जज्बात हमारे दिलों में पैदा होते हैं रब्बुल आलमीन उससे हमारी हिफाजत फरमाए, उसके अंजाम से अल्लाह ताला बचाए। आमीन सुम्मा आमीन वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।